बंधुगण कौन आपण को बारंबार काश होउछि तेबे निहाती ट्राई करंतु एही घरोई उपचार। प्रथमे एक पात्र को 1 चामच महू नियंतु। एबे आपण सेथिरे आधा चामच अदा रस मिसांतु। एबे आपण सेथिरे चिमुटाए कळा लुण बा बीट लुण मिसांतु। एबे एहाको भलो भाबे मिक्स कर दियंतु। एबे आपण एहाको धीरे धीरे चाटी चाटी खांतु। दिन को 2 थर आपण एहार सेवन करंतु। काशरो आराम मिलिबो एवं गळा कर्कश मध्य दूर हेबो। बिना औषधरे आराम पांतु। एमिति आहुरी भी सहज घरोई उपचार पई हम चैनल को निहाती सब्सक्राइब करंतु।